सुनकर भेरी का नाद उधर, रण करने को सहबाज चला, लेकर नंगी तलवार इधर, रणधीरों का सिर ताज चला। दोनों ने दोनों को देखा, दोनों की थी उन्नत छाती, दोनों की निकली एक साथ, तलवार म्यान से बल खाती। नमस्कार, आज मैं आप लोगों को हल्दी घाटी के अंतिम भाग की तरफ लेकर चलता हूं। आज की यह कविता महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुए युद्ध के निर्णय को प्रकट करेगी। कृपया अपना कीमती वक्त निकालकर कविता को पूरा सुने और अपना आशीर्वाद प्रदान करें। अब कविता को समापन की तरफ अग्रसर करता हूं, ध्यान दीजिएगा। महाराणा प्रताप घास की रोटियां खाकर जंगल में अकबर के सैनिकों से बचते फिर रहे थे, ताकि वह मेवाड़ पर फिर से केसरिया झंडा फहरा सके। उस समय का दृश्य कैसा है, सुनिएगा। सग पावस बीता पर्वत पर नीलम घासें लहराई, कासों की श्वेत ध्वजाएं किसने आकर फहराई। इस उजियाली में जिसमें हंसता है कलित कलाधर, है कौन खोजता किसको जुगनू के दीप जलाकर। घूघट पट खोल शशि से हंसती है कुमुद किशोरी, छवि देख देख बलि जाती बेसुध अनिमेष चकोरी। इन दूबों के टुनगों पर किसने मोती बिखराए, या तारे नील गगन से स्वच्छंद विचरने आए। या बधी हुई है अरिकी जिसके कर में हथकड़ियां, उस पराधीन जननी की बिखरी आंसू की लड़ियां। इस स्मृति से ही राणा के उर्की कलियां मुरझाई, मेवाड़ भूमि को देखा उसकी आंखें भर आई। अब समझा साधु सुधाकर, कर से सहला सहला कर, दुर्दिन में मिटा रहा है उर्ताप सुधा बरसाकर। महाराणा प्रताप आसमान की तरफ देखते हैं और सोचते हैं कि जननी रक्षा हित जितने मेरे रणधीर मरे हैं, वे ही विस्तृत अंबर पर तारों के मिस बिखरे हैं। मानव गौरव हित मैंने उन्मत्त लड़ाई छेड़ी, मानव गौरव हित मैंने उन्मत्त लड़ाई छेड़ी, अब पड़ी हुई है मां के पैरों में अरिकी बेड़ी। पर हां जब तक हाथों में मेरी तलवार बनी है, पर हां जब तक हाथों में मेरी तलवार बनी है, सीने में घुस जाने को भाले की तीव्र अनी है। जब तक नस में शोणित है श्वासों का ताना बाना, तब तक अरिदीप बुझाना है बन बनकर परवाना। घासों की रूखी रोटी जब तक सोत का पानी, तब तक जननी हित होगी कुर्बानी पर कुर्बानी। राणा ने विधुतारों को अपना प्रणगान सुनाया, राणा ने विधुतारों को अपना प्रणगान सुनाया, राणा ने विधुतारों को अपना प्रणगान सुनाया, उसके उस गान वचन को गिरकण कण ने दोहराया। महाराणा प्रताप आसमान में तारों को अपने प्रण के बारे में सुना ही रहे थे कि अचानक उन्होंने अपने बेटी के रोने की आवाज सुनी। इतने में अचल गुहा से शिशु क्रंदन की ध्वनि आई। इतने में अचल गुहा से शिशु क्रंदन की ध्वनि आई। कन्या के क्रंदन में थी करुणा की व्यथा समाई, उसमें कारागृह से थी जननी की अचिर रिहाई, उसमें कारागृह से थी जननी की अचिर रिहाई, या उसमें थी राणा से मां की चिर छिपी जुदाई। भालों से तलवारों से तीरों की बौछारों से, भालों से तलवारों से, भालों से तलवारों से तीरों की बौछारों से, जिसका न हृदय चंचल था बैरी दल के ललकारों से। महाराणा प्रताप की एक नन्ही सी बच्ची जिसके मन में शत्रुओं का भय तृण मात्र भी नहीं है, लाशों पर लाशें देखी घायल कराहते देखी, लाशों पर लाशें देखी घायल कराहते देखे, अपनी आंखों से अरि को निज दुर्ग ढाहते देखे। तो भी उस वीर व्रती का था अचल हिमालय सामन, तो भी उस वीर व्रती का था अचल हिमालय सामन, पर हिम सा पिघल गया वह सुन कन्या का क्रंदन। भूखे प्यासे कुमलाते शिशु को गोदी में लेकर, भूखे प्यासे कुमलाते शिशु को गोदी में लेकर, पूछा तुम क्यों रोती हो करुणा को करुणा देकर। महाराणा प्रताप ने अपनी पुत्री से रोने का कारण पूछा तो उनकी पुत्री ने क्या जवाब दिया, सुनिएगा। अपनी तुतली भाषा में
वह सिसक सिसक कर बोली। अपनी तुतली भाषा में वह सिसक सिसक कर बोली। जलती थी भूख तृषा की उसके अंतर में होली। हाँ छही न जाती मुझसे अब आज भूख की ज्वाला, कल छे ही प्यास लगी है हो लहा हृदय मतवाला। माँ ने घाछों की लोती मुझको दी थी खाने को। माँ ने घाछों की लोती मुझको दी थी खाने को। छोटे का पानी देकर वह बोली भग जाने को। अम्मा छे दूल यही पल छूकी लोती खाती थी। अम्मा छे दूल यहीं पल छूकी लोती खाती थी। जो पहले छुना चुकी हूं वह देश गीत गाती थी। छच कहती केवल मैंने एक आध कवल खाया था। उस नन्ही सी बच्ची का दर्द सुनिएगा कि छच कहती केवल मैंने एक आध कवल खाया था। तब तक बिलाव ले भागा जो इसी लिए आया था। छुनती हूं तू लाजा है मैं प्याली छौनी तेली। छुनती हूं तू लाजा है मैं प्याली छौनी तेली। क्या दया न तुझको आती है यह दछा देख कल मेली। लोती थी तो देता था खाने को मुझे मिठाई। लोती थी तो देता था खाने को मुझे मिठाई। अब खाने को लोती तो आती क्यों तुझे लुलाई। वह कौन छत्रु है जिसने छेना का नाच किया है। वह कौन छत्रु है जिसने छेना का नाच किया है। तुझको माँ को हम सबको जिसने बनबाच दिया है। एक छोटी सी पैनी छी तलवार मुझे भी दे दे। एक छोटी सी पैनी छी तलवार मुझे भी दे दे। मैं उसको माल भगाऊं क्षण मुझको लन करने दे। उस नन्ही सी बच्ची का आक्रोश देखिएगा। कहती है एक छोटी सी पैनी सी तलवार मुझे भी दे दे। मैं उसको मार भगाऊं। मैं उसको मार भगाऊं क्षण मुझको रण करने दे। कन्या की बातें सुनकर रो पड़ी अचानक रानी। राणा की आंखों से भी अविरल बहता था पानी। उस निर्जन में बच्चों ने मां मां कह कहकर रोया। लघु शिशु विलाप सुन सुनकर धीरज ने धीरज खोया। वह स्वतंत्रता कैसी है वह कैसी है आजादी जिसके पद पर बच्चों ने अपनी मुक्ता बिखरा दी। सहने की सीमा होती सह सका न पीड़ा अंतर। सहने की सीमा होती सहने की सीमा होती सह सका न पीड़ा अंतर। हां संधि पत्र लिखने को वह बैठ गया आसन पर। जिस महाराणा प्रताप ने कभी मुगलों के सामने न झुकने का प्रण लिया था उस महाराणा प्रताप ने आज अपनी बच्ची की पीड़ा को देखते हुए अकबर के साथ संधि पत्र लिखने के लिए बैठ गए। लेकिन उनकी पत्नी ने तुरंत उन्हें रोक दिया। कह सावधान रानी ने राणा का थाम लिया कर। कह सावधान रानी ने राणा का थाम लिया कर। बोली अधीर पति से वह कागज मज पात्र छिपाकर। महाराणा प्रताप की पत्नी ने उनके हाथों से कागज और लेखनी को ले लिया और छुपा लिया और बोली तू भारत का गौरव है तू जननी सेवा रत है। सच कोई मुझसे पूछे तो तू भारत है। तू प्राण सनातन का है मानवता का जीवन है। तू सतियों का अंचल है तू पावनता का धन है। यदि तू ही कायर बनकर बैरी संधि करेगा तो कौन भला भारत का बोझा माथे पर लेगा। लुट गए लाल गोदी के तेरे अनुगामी होकर। लुट गए लाल गोदी के तेरे अनुगामी होकर। कितनी विधवाएं रोती अपने प्रियतम को खोकर। आजादी का लालच दे झाला का प्राण लिया है। आजादी का लालच दे झाला का प्राण लिया है। चेतक सा बाज गंवाकर पूरा अरमान किया है। तू संधि पत्र लिखने का कह कितना है अधिकारी। जब बंदी मां के दृग से अब तक आंसू है जारी। थक गया समर से तो थक गया समर से तो अब रक्षा का भार मुझे दे। मैं चंडी सी बन जाऊं अपनी तलवार मुझे दे।
मधुमय कटु बातें सुनकर देखा ऊपर अकुलाकर, कायरता पर हंसता था तारों के साथ निशाकर। झाला सम्मुख मुस्काता चेतक धिक्कार रहा है, झाला सम्मुख मुस्काता चेतक धिक्कार रहा है, असी चाह रही कन्या भी तू आंसू ढार रहा है। मर मिटे वीर जितने थे वे एक एक कर आते, रानी की जय जय करते, उससे है आंख चुराते। हो उठा बिकल उर नभ का, हट गया मोह धन काला, देखा वह ही रानी है वह ही अपनी तृणशाला। बोला वह अपने कर में रमणी का थाम क्षमा कर, हो गया निहाल जगत में मैं तुम सी रानी पाकर। इतने में बैरी सेना ने राणा को घेर लिया आकर, इतने में बैरी सेना ने राणा को घेर लिया आकर, पर्वत पर हाहाकार मचा तलवारें झनकी बल खाकर। तब तक आए रणधीर भील अपने कर में हथियार लिए, तब तक आए रणधीर भील अपने कर में हथियार लिए, पा उनकी मदद छिपा राणा अपना भूखा परिवार लिए। आगे सुनिएगा। सगथी आधी रात अधेरी, तमकी घनता थी छाई, कमलों की आंखों से भी कुछ देता था न दिखाई। पर्वत पर घोर विजन में नीरवता का शासन था, गिरि अरावली सोया था, सोया तमसा वृत वन था। धीरे से तरु के पल्लव गिरते थे भू पर आकर, धीरे से तरु के पल्लव गिरते थे भू पर आकर, नीड़ों में खग सोए थे संध्या को गान सुनाकर। लगती चंदन सी शीतल पावक की जलती ज्वाला, बावड़ भी कांप रहा था पहने तुषार की माला। जग अधर बिकल हिलते थे चल दल के दल से थर थर, ओसों के मिस नभ दीर्घ से बहते थे आंसू झरझर। उस कड़ाके की ठंडक में महाराणा प्रताप अपने पत्नी और बच्चे के साथ किस प्रकार से अपनी जीवन रक्षा करते हैं, ध्यान दीजिएगा। यवक की कोमल वालों पर, मटरों की मृदु फलियों पर, नभ के आंसू बिखरे थे तीसी की नौकलियों पर। वह शीतकाल की रजनी, वह शीतकाल की रजनी कितनी भयदायक होगी, पर उसमें भी करता था तप एक वियोगी योगी। वह नीरव निशीथिनी में जिसमें दुनिया थी सोई, निर्झर की करुण कहानी बैठा सुनता था कोई। उस निर्झर के तट पर ही राणा की दीन कुटी थी, वह कोने में बैठा था कुछ वंकिम सी भ्रिकुटी थी। वह कभी कथा झरने की सुनता था कान लगाकर, वह कभी सिहर उठता था मारुत के झोंके खाकर। निहार भार नतमंथर निर्झर से सीकर लेकर, जब कभी हवा चलती थी पर्वत को पीड़ा देकर, तब वह कथरी के भीतर आहें भरता था सोकर, तब वह कथरी के भीतर आहें भरता था सोकर। वह कभी याद जननी की करता था पागल होकर, वह कहता था बैरी ने मेरे गढ़ पर गढ़ जीते, वह कहता था बैरी ने मेरे गढ़ पर गढ़ जीते। वह कहता रोकर मां की अब सेवा के दिन बीते। यद्यपि जनता के उर में मेरा ही अनुशासन है, यद्यपि जनता के उर में मेरा ही अनुशासन है, पर इंच इंच भर भू पर अरिका चलता शासन है। 2-4 दिवस पर रोटी खाने को आगे आई, केवल सूरत भर देखी फिर भगकर जान बचाई। अब वन वन फिरने के दिन मेरी रजनी जगने की, क्षण आंखों के लगते ही आई नौबत भगने की। मैं बुझा रहा हूं शिशु को कह कह कर समर कहानी, मैं बुझा रहा हूं शिशु को कह कह कर समर कहानी। बुध बुध कुछ पका रही है हाँ सिसक सिसक कर रानी, आंसू जल पोंछ रही है चिरकृत पुराने पट से, पानी पनी हारिन पलके भरती अंतर पनघट से। महाराणा प्रताप घास की रोटियां खाकर छुप छुप कर अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, और मेवाड़ की महारानी आज घास की रोटियां पका रही हैं और अपने आंसुओं को पोंछे जा रही हैं। आगे ध्यान दीजिएगा। तब तक चमकी बैरी असी, मैं भगकर छिपा अनारी, कांटों के पथ से भागी हाँ वह मेरी सुकुमारी।
तृण घास पात का भोजन रह गया वहीं पकता ही, मैं झुरमुट के छिद्रों से रह गया उसे तकता ही। चलते चलते थकने पर बैठा तरु की छाया में, क्षण भर ठहरा सुख पाकर मेरी जर्जर काया में। जलहीन रो पड़ी रानी बच्चों को तृषित रुलाकर, कुशकंटक की सैया पर वह सोई उन्हें सुलाकर। तब तक अरके आने की आहट कानों में आई, तब तक अरके आने की आहट कानों में आई। बच्चों ने आंखें खोली कह कह कर माई माई। रौ के भय से शिशु मुख को, रौ के भय से शिशु मुख को बलकल से बांध भगे हम। महाराणा प्रताप कहते हैं, रौ के भय से शिशु मुख को बलकल से बांध भगे हम, गहवर में छिप कर रोने रानी के साथ लगे हम। वह दिन न अभी भूला है, भूला न अभी गहवर है, सम्मुख दिखलाई देता वह आंखों का झरझर है। जब सहन न होता उठता लेकर तलवार अकेला, रानी कहती न अभी है संगर करने की बेला। तब भी न तनिक रुकता तो बच्चे रोने लगते हैं, खाने को दो कह कहकर व्याकुल होने लगते हैं। मेरे निर्बल हाथों से तलवार तुरंत गिरती है, मेरे निर्बल हाथों से तलवार तुरंत गिरती है। इन आंखों की सरिता में पुतली मछली तिरती है। हाँ क्षुधा तृषा से आकुल मेरा यह दुर्बल तन है, हाँ क्षुधा तृषा से आकुल मेरा यह दुर्बल तन है। इसको कहते जीवन क्या, यह ही जीवन जीवन है। हाँ क्षुधा तृषा से आकुल मेरा यह दुर्बल तन है, इसको कहते जीवन क्या, यह ही जीवन जीवन है। अब जननी के हित मुझको मेवाड़ छोड़ना होगा। आ गई जिंदगी ऐसे मोड़ पर जब परिवार के लिए मातृभूमि के साथ समझौता करने की नौबत आ गई। अब जननी के हित मुझको मेवाड़ छोड़ना होगा, कुछ दिन तक मां से नाता हाँ विवश तोड़ना होगा। अब दूर विजन में रहकर राणा कुछ कर सकता है, जिसकी गोदी में खेला उसका ऋण भर सकता है। महाराणा प्रताप मेवाड़ को स्वतंत्र कराने के लिए मेवाड़ से ही दूर होने की बात सोच रहे हैं, ताकि जीवन रहेगा तो दोबारा संग्राम किया जाएगा और मेवाड़ को स्वतंत्र कराया जाएगा। अब दूर विजन में रहकर राणा कुछ कर सकता है, जिसकी गोदी में खेला उसका ऋण भर सकता है। यह कहकर उसने निश में अपना परिवार जगाया, आंखों में आंसू भरकर क्षण उनको गले लगाया। बोला तुम लोग यहीं से मां का अभिवादन कर लो, अपने अपने अंतर में जननी की सेवा भर लो। चल दो क्षण देर करो मत, अब समय न है रोने का, मेवाड़ न दे सकता तिल भर भी भू सोने का। चल किसी विजन कोने में अब शेष बिता दो जीवन, इस दुखद भयावह ज्वर की यह ही है दवा सजीवन। चल किसी विजन कोने में अब शेष बिता दो जीवन, इस दुखद भयावह ज्वर की यह ही है दवा सजीवन। सुन व्यथा कथा रानी ने आंचल का कोना धर कर लिया मूक अभिवादन, आंखों में पानी भरकर। हां कांप उठा रानी के तनपट का धागा धागा, कुछ मौन जब मां से अंचल पसार कर मांगा। बच्चों ने भी रो रो कर की विनय वंदना मां की, बच्चों ने भी रो रो कर की विनय वंदना मां की। पत्थर भी पिघल रहा था वह देख देख कर झांकी। राणा ने मुकुट नवाया चलने की हुई तैयारी, राणा ने मुकुट नवाया चलने की हुई तैयारी। पत्नी शिशु लेकर आगे पीछे पति वलकलधारी। तत्काल किसी के पद का खुरखुर रौ दिया सुनाई, कुछ मिली मनुज की आहट फिर जय जय की ध्वनि आई। राणा की जय, राणा की जय, जय जय राणा की जय हो प्रताप की जय हो, राणा की सदा विजय हो। वह ठहर गया रानी से बोला मैं क्या हूं सोता, वह ठहर गया रानी से बोला मैं क्या हूं सोता। मैं स्वप्न देखता हूं या भ्रम से ही व्याकुल होता। तुम भी सुनती या मैं ही श्रुति मधुर नाद सुनता हूं, जय जय की मंथर ध्वनि में मैं मुक्तिवाद सुनता हूं। तब तक भामा ने फेंकी अपने हाथों से लकू। इतने में
भामाशाह आ जाते हैं। भामाशाह जो महाराणा प्रताप के बचपन के मित्र थे, लेकिन अकबर की कूटनीति के कारण वह महाराणा प्रताप से अलग हो गए थे। महाराणा प्रताप की ऐसी अवस्था में भामाशाह ने महाराणा प्रताप की बहुत मदद की। ध्यान दीजिएगा, तब तक भामा ने फेंकी अपने हाथों से लकुटी, तब तक भामा ने फेंकी अपने हाथों से लकुटी, मेरे शिशु कह राणा के पैरों पर रख दी त्रिकुटी। आंसू से पद को धोकर धीमे धीमे वह बोला, आंसू से पद को धोकर धीमे धीमे वह बोला, यह मेरी सेवा कहकर थैलों के मुख खोला। खन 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 मणि मुद्रा की मुक्ता की राशि लगा दी, रत्नों की ध्वनि से वन की नीरवता सकल भगा दी। एकत्र करो इस धन से तुम सेना वेतन भोगी। भामाशाह बोले, एकत्र करो इस धन से तुम सेना वेतन भोगी, तुम एक बार फिर जूझो अब विजय तुम्हारी होगी। कारागृह में बंदी मां नित करती याद तुम्हें है, तुम मुक्त करो जननी को यह आशीर्वाद तुम्हें है। कारागृह में बंदी मां नित करती याद तुम्हें है, तुम मुक्त करो जननी को यह आशीर्वाद तुम्हें है। वह निर्बल वृद्ध तपस्वी लग गया हांफने कहकर, वह निर्बल वृद्ध तपस्वी लग गया हांफने कहकर, गिर पड़ी लार अवनी पर हां उसके मुंह से बहकर। वह कह न सका कुछ आगे सब भूल गया आने पर, कट जान उठाम कर बैठा, कट जान उठाम कर बैठा वह भू पर थक जाने पर। राणा ने गले लगाया, राणा ने गले लगाया कायरता धो लेने पर, राणा ने गले लगाया कायरता धो लेने पर, फिर विदा किया भामा को घुल घुल कर रो लेने पर। खुल गए कमल कोशों के कारागृह के दरवाजे, उससे बंदी अली निकले सेंगर के बाजे बाजे। उषा ने राणा के सिर सोने का ताज सजाया, उषा ने राणा के सिर सोने का ताज सजाया, उठकर मेवाड़ विजय का खग कुल ने गाना गाया। कोमल कोमल पत्तों में फूलों को हंसते देखा, कोमल कोमल पत्तों में फूलों को हंसते देखा, खिंच गई वीर के उर में आशा की पतली रेखा। उसको बल मिला हिमालय का, उसको बल मिला हिमालय का, जननी सेवा अनुरक्ति मिली, वर मिला उसे प्रलयंकर का, उसको चंडी की शक्ति मिली। सूरज का उसको तेज मिला, नाहर समान वह गरज उठा, पर्वत पर झंडा फहराकर सावन घनसा वह गरज उठा। तलवार निकाली चमकाई अंबर में फेरी घूम घूम, तलवार निकाली चमकाई अंबर में फेरी घूम घूम, फिर रखी म्यान में चम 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 खरदार दुधारी चूम चूम। जिन लोगों को यह संशय रहता है कि हल्दी घाटी के युद्ध में अकबर का विजय हुआ या महाराणा का, वह ध्यान से सुने। सग फागुन था शीत भगाने का, सग फागुन था शीत भगाने को, माधव की उधर तैयारी थी, बैरी निकालने को निकली राणा की इधर सवारी थी। थे उधर लाल वन के पलास, थे उधर लाल वन के पलास, थी लाल अबीर गुलाल लाल, थे इधर क्रोध से संगर के सैनिक के आनंद लाल लाल। उस ओर काटने चले खेत कर में किसान हथियार लिए, उस ओर काटने चले खेत कर में किसान हथियार लिए, अरिकंठ काटने चले वीर इस ओर प्रखर तलवार लिए। उस ओर आम पर कोयल ने जादू भर बंसी टेरी, उस ओर आम पर कोयल ने जादू भर बंसी टेरी, इस ओर बजाई वीरव्रती राणा प्रताप ने रणभेरी। सुनकर भेरी का नाद उधर रण करने को सहबाज चला, लेकर नंगी तलवार इधर रणधीरों का सिरताज चला। दोनों ने दोनों को देखा, दोनों की थी उन्नत छाती, दोनों की निकली एक साथ तलवार म्यान से बल खाती। सुनकर भेरी का नाद उधर रण करने को सहबाज चला, लेकर नंगी तलवार इधर रणधीरों का सिरताज चला। दोनों ने दोनों को देखा, दोनों की थी उन्नत छाती, दोनों की निकली एक साथ तलवार म्यान से बल खाती। दोनों पग पग बढ़ चले वीर अपनी सेना की राज लिए, कोई गज लिए बढ़ा आगे, कोई अपना वरवाज लिए।
सुन सुन मारू के भैरव रो, दोनों दल की मुठभेड़ हुई। हर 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 कर पिल बढ़े वीर, बैरी की सेना भेड़ हुई। उनकी चोटी में आग लगी, अरे झुंड देखते ही आगे। उनकी चोटी में आग लगी, अरे झुंड देखते ही आगे। जागे पिछले रण के कुंतल, उनके उर के साहस जागे। प्रलयंकर संगर वीरों को जो मुगल मिला वह सभय मिला। बैरी से हल्दी घाटी का बदला लेने का समय मिला। गज के कराल किलकारों से, हाय के हिन हिन हंकारों से, बाजों के रौ ललकारों से, भर गया गगन टंकारों से। पन्नग समूह में गरुड़ सदृश, तृण में विकराल कुशान सदृश। राणा भी रण में कूद पड़ा, घन अंधकार में भानु सदृश। राणा है कि ललकार देख, राणा की चल तलवार देख। राणा है कि ललकार देख, राणा की चल तलवार देख। देवीर समय भी कांप उठा, अविराम वार पर वार देख। क्षण क्षण प्रताप का गर्जन सुन, सुन सुन भीषण रौबाजों के। अरे कफन कांपते थे थर थर, घर में भयभीत बजाजों के। आगे अरिमुंड चबाता था, आगे अरिमुंड चबाता था। राणा है तीखे दांतों से, पीछे मृत राजी लगता था वह मार मार कर लातों से। अवनी पर पैर न रखता था, अंबर पर ही वह घोड़ा था। नभ से उतरा अरि भाग चले, चेतक का असली जोड़ा था। अरि दल की 100 आंखें भी उस घोड़े को गढ़ते देखा। अरि दल की 100 आंखें भी उस घोड़े को गढ़ते देखा। नभ पर देखा, भू पर देखा, बैरी दल में लड़ते देखा। वह कभी अचल सा अचल बना, वह कभी अचल सा अचल बना। वह कभी चपल तर तीर बना, जम गया कभी वह सिमट गया। वह दौड़ा उड़ा समीर बना। नाहर समान जंगी गज पर वह कूद कूद चढ़ जाता था। नाहर समान जंगी गज पर वह कूद कूद चढ़ जाता था। टापों से अरिको खूद खूद घोड़ा आगे बढ़ जाता था। यदि उसे किसी ने टोक दिया वह महाकाल का काल बना। यदि उसे किसी ने टोक दिया वह महाकाल का काल बना। यदि उसे किसी ने रोक दिया वह महाव्याल विकराल बना। राणा को लिए अकेला ही रण में दिखलाई देता था। राणा को लिए अकेला ही, राणा को लिए अकेला ही रण में दिखलाई देता था। ले लेकर अरि के प्राणों को चेतक का बदला लेता था। राणा उसके ऊपर बैठा जिस पर सेना दीवानी थी। कर में हल्दी घाटी वाली वह ही तलवार पुरानी थी। है गज सवार के सिर को थी वह तमक तमक कर काट रही। वह रुंड मुंड से भूतल को थी चमक चमक कर पाट रही। दुश्मन के अत्याचारों से जो उजड़ी भूमि बिचारी थी, दुश्मन के अत्याचारों से जो उजड़ी भूमि बिचारी थी। नित उसे सींचती सोड़ित से राणा की कठिन दुधारी थी। वह बिजली सी चमकी चमचम फिर मुगल घाटा सी लीन हुई। वह बिजली सी चमकी चमचम फिर मुगल घाटा सी लीन हुई। वह छप छप करती निकली फिर चमकी छिपी विलीन हुई। फुफकार भुजंगिनी सी करती, फुफकार भुजंगिनी सी करती। खच खच सेना के पार गई। अरि कंठों से मिलती जुलती इस पार गई उस पार गई। वह पीकर खून उगल देती मस्ती में रण में घूम घूम। अरे शीश उतार कर खा जाती वह मतवाली सी झूम झूम। हाथी है तन के शोणित की अपने तन में मलकर रोली। वह खेल रही थी संगर में सहबाज वाहिनी से होली। वह कभी श्वेत अरुणाभ कभी थी रंग बदलती क्षण क्षण में। वह कभी श्वेत अरुणाभ कभी थी रंग बदलती क्षण क्षण में। गाजर मूली की तरह काट सिर बिछा दिए रण प्रांगण में। यह हाल देख बैरी सेना देवीर समर से भाग चली। राणा प्रताप के वीरों के उर में हिंसा की आग जली। लेकर तलवार अपाइन तक अरे अनेकिनी का पीछा कर केसरिया झंडा गाड़ दिया राणा ने अपना गढ़ पाकर। फिर नदी बाढ़ सी चली चमू, रणमत उमड़ती कुंभलगढ़। तलवार चमकने लगी तुरंत उस कठिन दुर्ग पर सत्वर चढ़। गढ़ के दरवाजे खोल मुगल थे भग निकले पर फेर लिया। गढ़ के दरवाजे खोल मुगल थे भग निकले पर फेर लिया। अब्दुल के अभिमानी दल को राणा प्रताप ने घेर लिया। इस तरह काट सिर बिछा दिए सैनिक जन ने लेकर कृपाण। इस तरह काट सिर बिछा दिए सैनिक जन ने लेकर कृपाण। यो मटर काट कर खेतों में जिस तरह बिछा देते किसान।
मेवाड़ देश की तलवारें अरि रक्त स्नान से निखर पड़ी। मेवाड़ देश की तलवारें अरि रक्त स्नान से निखर पड़ी। कोई जन भी जीता न बचा, लाशों पर लाशें बिखर पड़ी। जय पाकर फिर कुंभलगढ़ पर राणा का झंडा फहर उठा। वह चपल लगा देने ताड़न, अरि का सिंहासन ठहर उठा। फिर बढ़ी आग की तरह प्रबल राणा प्रताप की जनसेना। गढ़ पर गढ़ ले बढ़ती, गढ़ पर गढ़ ले बढ़ती थी वह आंधी सी सनसन सेना। वह 1 साल ही के भीतर अपने सब दुर्ग किले लेकर, वह 1 साल ही के भीतर अपने सब दुर्ग किले लेकर रणधीर वाहिनी गरज उठी, बैरी उनको चिंता देकर। मेवाड़ हंसा फिर राणा ने, जय ध्वजा किले पर फहराई। मां धूल पोंछकर राणा की सामोद फूल सी मुस्काई। महाराणा प्रताप ने कुंभलगढ़ के साथ साथ मेवाड़ को भी स्वतंत्र करा दिया। घर घर नौ बंदर वार बंधे, बाजे सहनाई के बाजे। घर घर नौ बंदर वार बंधे, बाजे सहनाई के बाजे। जल भरे कलश दरवाजों पर आए सब राजे महाराजे। मंगल के मधुर सराग गीत मिल मिलकर सतियों ने गाए। गाकर गायक ने विजय गान, श्रोता जन पर मधु बरसाए। कवियों ने अपनी कविता में राणा के यश का गान किया। भूपों ने मस्तक नवा नवा सिंहासन का सम्मान किया। धन दिया गया भिखमंगों को, अविराम भोज पर भोज हुआ। दीनों को नूतन वस्त्र मिले, वर्षों तक उत्सव रोज हुआ। प्रेम से बोलो महाराणा प्रताप की जय।